अक्सर गुजरे हुए लम्हे अपनी ही कहानी कहते हैं। आने वाले तूफान वक्त की दस्तक देकर जाते हैं। मानो या ना मानो, अकेला खड़ा आदमी भी बहुत कुछ कहकर जाता है। आसमान में उड़ने वाला पंछी भी अपनी ही छटा बताता है सतरंगी पत्तियां, हर तरफ खुशहाल जीवन, फिर भी देखो पंछियों सी डोर हैं अनगिनत।